बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के लिए बराए मेहरबानी हमारे चैनल पाक वेदर लाइव को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक भी कर दें। बहुत शुक्रिया नाजरीन। महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आइंदा चंद रोज़ तक पंजाब के मैदानी इलाकों में शदीद धुंध छाए रहने का इम्कान है। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, बालाई खैबर पख्तूनख्वा और शमाली बलूचिस्तान में मौसम शदीद सर्द, जबकि मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आज से आइंदा 6 से 7 रोज़ तक 17-18 जनवरी तक मुल्क के ज़्यादातर इलाकों पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। खातरखा बारिश के इम्कानात नहीं हैं। ताहम 14, 15, 16 जनवरी को सिंध के कुछ इलाकों और कराची में एक इंतहाई कमज़ोर ट्रफ असरअंदाज करेगा, जिसके बायस कराची समेत सिंध भर में इक्का दुक्का मुकामात पर बादलों के अलावा बूंदाबांदी के मामूली इम्कानात मौजूद हैं। अलबत्ता कोई खातरखा बारिश के चांसेस दिखाई नहीं दे रहे। धुंध, सर्दी और बारिशों के हवाले से अपने नाजरीन को बताते चलें कि धुंध का सिलसिला पंजाब के मैदानी इलाकों और बालाई सिंध में आइंदा चंद रोज़ तक जारी रहेगा। सुबह और रात के औकात में धुंध की शिद्दत ज़्यादा होगी, जबकि दिन के औकात में पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में धूप निकली रहेगी। तहम शमाल मशरकी पंजाब, लाहौर, सियालकोट, गुजरांवाला, नारोवाल और मलिका इलाकों में धुंध की शिद्दत ज़्यादा होगी। पंजाब के जनूबी और वस्ती इलाकों में आने वाले दिनों में धुंध में कमी हो सकती है। तहम शमाल मशरकी पंजाब में धुंध का सिलसिला जारी रहेगा। सर्दी के हवाले से बताते चलें, शदीद सर्दी की लहर में 2 से 4 रोज़ बाद कुछ हद तक कमी आएगी। तहम सर्दियों का सिलसिला मुल्क भर में ऐसे ही कम और ज़्यादा शिद्दत के साथ चलता रहेगा। मुल्क भर में बारिशों का ताकतवर सिलसिला 19-20 जनवरी के आसपास दाखिल हो सकता है। ज़्यादा चांसेस शमाली इलाका जात और पहाड़ी इलाकों में बारिश और बर्फबारी के हैं। ताहम अगर मुल्क के दीगर इलाकों में बारिशों के इम्कानात पैदा हुए तो टाइमली अपडेट कर दिया जाएगा। नाजरीन, तमाम सूबों के मौसम पर तफसीली बात की जाए तो कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान, रावलपिंडी, इस्लामाबाद और मलिका इलाकों में आइंदा चंद रोज़ तक बेशतर अजला में मौसम शदीद सर्द और खुश्क रहने की तवक्को है। बारिश के इम्कानात नहीं हैं। सुबह पंजाब के मौसम पर बात की जाए तो आइंदा चंद रोज़ तक गुजरांवाला, लाहौर, खोशाब, नूरपुर थल, सरगोदा, फैसलाबाद, सियालकोट, नारोवाल, गुजरात, टोबा टेक सिंह, जोहराबाद, जंग, उकाड़ा, साहिवाल, मुल्तान, बहावलपुर, भावलनगर, मियाँ वाली, डीजी खान, खानेवाल, साहिवाल, खानपुर, रहीम यार खान और मलिका इलाकों में शदीद धुंध छाए रहने की तवक्को है। सुबह के दीगर अजला में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। सुबह सिंध में भी आइंदा चंद रोज़ तक बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। तहम सखर, लाड़काना और मलिका इलाकों में और बालाई सिंध के दीगर इलाकों में रात और सुबह के औकात में धुंध पड़ने का इम्कान है। कराची और मलिका इलाकों में भी सर्दी का सिलसिला ऐसे ही जारी रहेगा। तहम 2 से 4 रोज़ बाद सर्दी की शिद्दत में कमी आने की तवक्को है। पिछले 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि शमाली बलूचिस्तान और बालाई इलाकों में शदीद सर्द रहा। आज रिकॉर्ड किया गया कम से कम दर्जा हरारत: लेहा -14, ज़ियारत -12, किल्लात अस्करदो -11, अस्तौर गोपस -10, बकरूड कोयटा -9, कालाम हंजा -8, दालबंदीन पाराचरार -7 और गिलगित में -5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। नाजरीन, ये थी मौसम के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट। अगली अपडेट में दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।